दोस्तों बात करेंगे स्नीजिंग पर, यानी कि छींक आनी क्यों ज़रूरी है, क्या इसकी प्रोसेस होती है और क्या इसके हमारे को फ़ायदे हैं। दोस्तों छींकता हर कोई है, इंसान हो या जानवर। आपने आसपास देखा होगा कोई भी कुत्ता बिल्ली कोई भी मुर्गा अपने देखते हैं जैसे कि वो भी छींकते हैं, उनको भी छींक आती है। तो क्यों ज़रूरी है, क्यों इस प्रोसेस का होना ज़रूरी है हमारे लिए और क्या इसके फ़ायदे हैं, कैसे ये क्रिएट होती हैं, ये मैं आपको बताऊंगा। मैं हूं आपका दोस्त कुलदीप लाटी और आज अपने बात करेंगे स्नीजिंग के बारे में। दोस्तों बहुत सारे साइंटिस्ट और शोधकर्ता शोध कर चुके हैं स्नीजिंग की प्रोसेस पर कि कैसे इसकी प्रोसेस होती है, क्यों ये जरूरी है। तो दोस्तों आप सबको भी ये पता होगा कि ये जो प्रोसेस है छींकना या छींक आना, ये जुड़ा है हमारे फेफड़ों से और हमारी नाक से। तो दोस्तों आपको ये पता होगा कि हमारी नाक के अंदर की साइड छोटे छोटे बाल होते हैं, इन बालों को सीलिया बोला जाता है। ये सीलिया कहलाते हैं और हमारी नाक की जो अंदर की सतह होती है उस पर एक चिपचिपा पदार्थ भी जो है वो लगा रहता है हर टाइम, इसको म्यूकस बोलते हैं। ये जो म्यूकस और सीलिया ये दोनों मिलकर ही स्नीजिंग की प्रोसेस को पूरा करते हैं। तो दोस्तों होता क्या है, जब कोई भी बाहर से पार्टिकल धूल मिट्टी धुआं या फिर पैथोजन एंटर करते हैं हमारी नाक के अंदर, तो कुछ पार्टिकल्स जो हैं धूल के या मिट्टी के जो भी हैं वो म्यूकस के साथ चिपक जाते हैं, वो आगे अंदर फेफड़ों तक हमारे नहीं पहुँच पाते। और जो सीलिया है वो डिटेक्ट कर लेता है इन पैथोजन्स को, इन कणों को या बाहरी पार्टिकल्स को। और ये जो सीलिया हैं एक सिग्नल भेजते हैं हमारे दिमाग को सिग्नल जाता है, दिमाग सिग्नल भेजता है हमारे लंग्स को। हमारे लंग्स एक प्रेशर क्रिएट करते हैं, हवा का एक बहुत तेज हवा का प्रेशर बनता है फेफड़ों के अंदर और उसको एकदम से बाहर की तरफ छोड़ा जाता है। तो एकदम जैसे ही हवा बाहर आती है तो धूल या मिट्टी के जो भी पार्टिकल्स हैं या पैथोजेंस हैं हमारी नाक में एंटर कर रहे हैं उनको बाहर फेंक दिया जाता है एक बहुत ही हवा के तेज प्रेशर के साथ। दोस्तों स्नीजिंग की प्रोसेस को मेडिकली स्टर्नूटेशन बोला जाता है। स्टर्नूटेशन यानी कि स्नीजिंग छींक आना। तो दोस्तों होता क्या है, ये जो सीलिया है ये सीलिया जब बाहर से कोई पार्टिकल कोई भी पैथोजन एंटर करता है हमारी नाक के अंदर तो इन सीलिया में क्या है वाइब्रेशन होने लगती है, ये कांपने लगते हैं, मतलब इनमें कंपन स्टार्ट हो जाती है। तो कई बार जैसे अपने को छींक आने वाली होती है तो अपने को भी फील होता है कि हमारी नाक के अंदर गुदगुदी जैसा यहाँ कुछ जो है हमारे को फील हो रहा है। तो उस टाइम क्या होता है, ये सीलिया इनमें वाइब्रेशन स्टार्ट होती है सीलिया में, उस वाइब्रेशन के साथ ये सिग्नल भेज देते हैं हमारे माइंड को, हमारे ब्रेन को, हमारे दिमाग को। तो हमारा दिमाग क्या करता है, उस सिग्नल को डिटेक्ट करता है, रीड करता है, फिर ये सिग्नल भेजता है हमारे लंग्स को ताकि वो प्रेशर क्रिएट करें, एक हवा का जो है प्रेशर बनाए अपने अंदर और एकदम से उसको बाहर छोड़ें ताकि जो पार्टिकल्स बॉडी के अंदर एंटर करने के लिए कोशिश कर रहे हैं वो बाहर फेंक दिए जाए। तो ये जो प्रोसेस है बहुत ही जरूरी है, क्योंकि अगर दोस्तों ऐसे ही बाहर से कोई पार्टिकल्स या कोई भी पैथोजन अपने अंदर ही एंटर होता रहेगा तो एक तो बीमारी का घर बन जाएंगे, अपने बहुत सी बीमारियां लग जाएंगी अपने को। जब भी अपने को छींक आती दोस्तों तो अपने मुंह और अपने नाक दोनों से बहुत ही प्रेशर के साथ हवा बाहर निकलती है, बहुत ही स्पीड के साथ निकलती है। इस हवा की जो स्पीड है 160 किलोमीटर पर आवर की स्पीड होती है, यानी कि अगर एक सेकंड का अंदाजा लगाएं तो एक सेकंड में इतनी स्पीड होती है कि वो एक सेकंड में 150 फुट दूर जा सकती है। एकदम से टेम्परेचर में जब चेंज होता है, यानी कि सर्दी खत्म होने के बाद जब गर्मी आती है या गर्मी खत्म होने के बाद जब सर्दी आती है तो हमारे को छींक आती है, क्योंकि एकदम से टेम्परेचर में चेंज होता है। हमारी जो बॉडी है डिटेक्ट करती है उस टेम्परेचर को, उस चेंज को, और जो छींक की प्रोसेस है वो पूरी होती है। कई बार दोस्तों अपने को हल्का सर्दी जुकाम बुखार भी हो जाता है, उस टाइम भी हमारे को जो है छींकें स्टार्ट हो जाती हैं। उस टाइम ये कंडीशन होती है कि जो पैथोजेंस या बैक्टीरिया जो है हमारी नाक के अंदर इकट्ठा होने लग जाते हैं। तो जब नाक के अंदर बहुत सारे पैथोजेंस या बैक्टीरिया इकट्ठा हो रहे हैं तो सीलिया को डिटेक्ट कर रहा है कि हम इस नाक के अंदर कुछ बैक्टीरिया है जो एंटर करने की कोशिश कर रहे हैं अपनी बॉडी के अंदर। तो सीलिया क्या है, फिर सिग्नल क्रिएट करेगा ब्रेन को, ब्रेन सिग्नल देगा लंग्स को, लंग्स जो है हवा फेंकेंगे बाहर की तरफ, जो बैक्टीरिया है वो बाहर की तरफ फेंक दी जाएंगे। तो दोस्तों ये जो प्रोसेस है बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रोसेस है, हमारे को बहुत सी बीमारियों से ये प्रोसेस हो जाती है। कई बार ये कंडीशन होती है कि दोस्तों अपने घर की साफ सफाई करते हैं तो भी अपने को छींक आ जाती है, कहीं अपने बाहर जा रहे हैं, आंधी चल रही है तो मिट्टी उड़ रही है, धूल उड़ रही है, जब अपने एंटर करती है वो नाक के अंदर तो अपने को छींक आती है। तो छींक आने की वजह भी कई हो सकती है, बीमार जब अपने होते हैं तब भी छींक आती है। तो दोस्तों ये बहुत ही जरूरी प्रोसेस है। तो दोस्तों मैंने आज आपको बताया स्नीजिंग के बारे में, इसकी ये प्रोसेस कैसे होती है, क्यों ये जरूरी होती है अपनी बॉडी के लिए, आखिर क्यों ये क्रिएट होती है, तो कौन कौन से पार्ट्स होते हैं हमारी बॉडी के जो इसको क्रिएट करते हैं।
तो दोस्तों अगर आपको ये मेरी वीडियो अच्छी लगी तो इसको लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। और अगर आपको कोई और भी जानकारी कोई भी डिजीज पर, बीमारी पर चाहिए तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, मैं आपके लिए वो वीडियो ज़रूर लेकर आऊँगा।